अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कभी आपने सोचा है कीबोर्ड QWERTY फॉर्मेट में क्यों है? इसका नाम QWERTY कहाँ से अख़ज़ किया गया? क्या आपने कभी गौर किया कीबोर्ड अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में क्यों नहीं डिज़ाइन किया गया? क्या आप जानते हैं दुनिया का तेज़ तरीन टाइपराइटर कौन है? और आखिर में टाइपराइटर कब और किसने ईजाद किया? दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात आपको आज की वीडियो में मिलेंगे। आप देख रहे हैं नॉलेज विद फ़न। मैं हूं मोहम्मद नईम। दोस्तों, कीबोर्ड की इजाद से लेकर 16वीं सदी तक कीबोर्ड हरूफ तहज्जी के तर्ज यानी ABCD पर थे, लेकिन इसकी वजह से टाइपराइटर्स की स्पीड बहुत तेज़ थी, जिसकी वजह से वो अल्फाज जो हर जुमले में अमूमन इस्तेमाल होते थे, मिसाल के तौर पर अल्फाज के आखिर में इस्तेमाल होने वाले हरूफ TH, TI, IE या किसी जुमले में ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले अल्फाज एंड और ऑफ दी जब टाइप किए जाते तो इन अल्फाज के हरूफ जो कीबोर्ड पर एक दूसरे के करीब थे, तो जिससे लिखने की स्पीड बढ़ जाती और टाइपराइटर के बार्स आपस में टकरा जाती और टाइपराइटर्स जाम हो जाते। तो इस मसले से बचने के लिए QWERTY कीबोर्ड को डिज़ाइन किया गया, जिसमें यह ख्याल रखा गया कि वो अल्फाज जो ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, इनके हरूफ को कीबोर्ड पर एक दूसरे से दूर किया जाए, जिससे टाइपराइटर्स की स्पीड कम हुई और ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। QWERTY नाम कीबोर्ड के बाईं तरफ की पहली लाइन के पहले 6 अल्फाज हैं, इन्हीं हरूफ से ये नाम बनाया गया। और दोस्तों, इस लफ्ज़ के कोई मायने नहीं। दुनिया की तेज़ तरीन टाइपराइटर एक खातून है जिनका नाम बारबरा ब्लैकबर्न है। वो 150 अल्फाज पर मिनट लिखती हैं और इस स्पीड को 1 घंटे तक बरकरार रख सकती हैं। उनकी सबसे ज़्यादा स्पीड जो 212 अल्फाज पर मिनट है, ये एजाज़ उन्होंने डेवोर कीबोर्ड पर 2005 में बनाया। और दोस्तों, आपको बताता चलूँ, टाइपराइटर को शुरुआती अदवार में लैटिन स्क्रिप्ट में लिखने के लिए डिज़ाइन किया गया था। अगरचे बहुत से लोगों के टाइपराइटर्स का डिज़ाइन एक जैसा है, जिससे ये हतमी तयन करना कि इसको किसने ईजाद किया मुश्किल है, लेकिन बेशुमार इनफरादी काविशों और एक दूसरे से अच्छा टाइपराइटर्स बनाने की जस्तजू ने ये मार्ज़ वजूद में लाया। तारीख दानों के एक अंदाजे के मुताबिक 52 टाइम्स इसमें कई लोगों ने तब्दीलियाँ की और डिज़ाइन को बेहतर बनाया। इसमें नामवर नाम ये हैं: इसको रम्पेज़ेटो, हेनरी मिल, विलियम ऑस्टिन और चार्ल्स थॉर्बर शामिल हैं। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा, और अगर आप मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।